गाइस, ट्रैवलिंग करते वक्त, बाहर जाते वक्त कपड़ा फट जाता है या फिर बटन टूट जाता है तो कोई बात नहीं, डिओडेप में आपके लिए है सिर्फ 69 रुपीज में पूरी सिलाई किट। इसमें आपको 8 अलग अलग प्रकार की थ्रेड्स मिल रही है। कलरफुल पिन्स के साथ आपको 10 निडल्स मिल जाएगी। सिलाई करते वक्त आपकी उंगली कटे ना, इसलिए आपको थिम्बल भी मिल जाएगा और एक मेजरमेंट टेप भी मिल जाएगी। तो बटन लगाना हो, कपड़े की सिलाई करनी हो या छोटी मोटी रिपेयरिंग हो, सब काम इस किट से आसानी से हो जाएंगे। 69 रुपीज में बाय करने के लिए अभी विजिट करें हमारी वेबसाइट diodep.in।